अस्सलाम वालेकुम। आज नहायत ही अफसोस हुआ जो रहीम यार खान में ट्रेन हादसा पेश आया। नहायत ही बेवकूफ़ी, और मैं इसको दूसरे लफ्ज़ों में अगर जहालत कहूँ तो गलत नहीं होगा कि तबलीगी जमात के लोग, उनका एक ग्रुप ट्रेन में सवार हुआ। उनकी कुछ शनाख्त भी नहीं है। एक आईडी के ऊपर सारे लोग ट्रेन में बैठ के, और बेचारों को भूख लगी थी, उन्होंने नाश्ता करना था, जिसके असूल के लिए खाना बनाने के हवाले से सिलेंडर जो था वो साथ लेके चले गए। हैरानगी की बात यह है कि कैसे मुमकिन है कि आप ट्रेन के अंदर जो है वो सिलेंडर इस असूल के लिए लेके जाएंगे, उसमें आपने कुछ खाना पकाना है, और उसी सिलेंडर के फटने से तकरीबन 70 लोग जो थे वो राख बन गए, जल गए, जिनमें से 3 की शनाख्त तो हो सकी है और चंद बुरी तरह से शदीद ज़ख्मी भी हैं, जिनमें से एक शख्स की मैंने वीडियो देखी। मगर क्या कहें, इसके ऊपर नहायत ही अफसोस हुआ। और मेरे ख्याल से हमारे लोगों को एजुकेशन की ज़रूरत है। हम इस बरतानिया में रहते हैं, और इन्हीं लोगों का ये रेलवे सिस्टम जो है वो उस आज से 100 साल कबल या उससे भी ज़्यादा अरसा ये बिल्ड किया गया था। और मेरे ख्याल से जिस तरह से पाकिस्तान ने बड़ी हद तक काफ़ी सारी चीज़ों में तरक्की की, लेकिन हम रेलवे को जो है वो बेहतर नहीं बना सके। और इसमें यकीनन हमारी जो हुकूमतें गुजरी, जो हमारे हुक्मरान गुजरे, उनका कसूर है। बरतानिया के अंदर हम अपनी गाड़ी हो भी तो उसके बावजूद हम जब कभी ट्रैवल करते हैं तो हमारी ख्वाहिश होती है कि हम ट्रेन में सफ़र करें, और बड़ा इंजॉय करते हैं और वक्त भी बचता है। जबकि पाकिस्तान के अंदर देखें तो रेलवे का बुरा हाल है। वहाँ पे चीज़ों को अपग्रेड बेहतर बनाने के बजाय, वो सफरी सहूलियात में आसानी पैदा करने के बजाय उनके लिए ज़हमत है। और कभी ट्रेन का हादसा हो जाना, मैं मानता हूँ अल्लाह की तरफ से कुछ चीज़ें होती हैं, ये हादसा पूरी दुनिया में होते हैं, लेकिन इस तरह का हादसा कि आप लोग सफ़र के दौरान सिलेंडर जो था वो उसको उठा के लेके, और उसके बाद क्या हो सकता है, यही हो सकता है कि उसके ऊपर आप अफसोस करें। चंद दिन ये बात चलेगी, और जब भी कोई धरना, कोई आज़ादी मार्च या जो भी चीज़ होती है, तो हम अक्सर देखते हैं कि इस तरह के हादसा भी उसके साथ रोनमा होते हैं। और अखलाकियात का पहलू ये कि मुस्लिम लीग नून ने तो इस साना के पेश नज़र, या कुछ उसको पॉलिटिकली कह सकें, उन्होंने जो आज जलसा था उसको मुलतवी किया, लेकिन उनके ऐलान से अंडरस्टैंडिंग नहीं थी मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी के साथ। उन्होंने बुरा भी मनाया। शायद बाज़ औक़ात ऐसे हादसात जो होते हैं उनके पेश नज़र कुछ और जो नुकसानात होते हैं उनसे इंसान बच सकता है, लेकिन वो इस अपनी चीज़ को कैरी रखेंगे। लेकिन मुस्लिम लीग नून को मैं ये ज़रूर क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने इस साने के बाद आज जो कल जलसा करना था उसको मुलतवी किया। इससे बड़ी चीज़ जो कि डिस्कस करनी ज़रूरी है वो ये कि मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब जब भी कहीं दुनिया में या पाकिस्तान के अंदर कोई हादसा होता था तो वो काफ़ी बड़े ममालिक, जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जहाँ पे इंसानियत की कदर है, उन ममालिक की एग्जांपल देते थे कि आपको रिज़ाइन कर देना चाहिए। एक कश्ती के डूबने के ऊपर अगर एक मिनिस्टर रिज़ाइन कर सकता है फ़लाँ मुल्क का, तो ये साद रफ़ीक जो हैं वो क्यों रिज़ाइन नहीं करते। आज उन्हीं ही की पार्टी की गवर्नमेंट है, वो प्राइम मिनिस्टर हैं। क्या वही शेख रशीद और वही इमरान खान आज इस हादसे के बाद या इससे पहले जो हादसा होते रहे उसके ऊपर इस्तीफ़ा देंगे, या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान उनको ये ऐसी बात कहेंगे? नहीं कहेंगे। उसकी वजह कि जब वो कहते हैं ना कि डोल जो बजते हैं वो दूसरों के घर बजते हुए अच्छे लगते हैं, जब अपने घर हों तो बड़ा मुश्किल होता है उनको अफोर्ड करना। तो ये वाक़यात उनके लिए सबक अमेज़ हैं कि माजी में जो कुछ वो कहते रहे, आज वो वक्त आ चुका है कि आप ख़ुद उसके ऊपर अमल करें और अपनी ज़ात से उसका आगाज़ करें। लेकिन ऐसा होगा नहीं, चूँकि तब वो हुकूमत से बाहर थे, और अब जब सर के ऊपर पड़ी है तो उनको समझ आएगी कि अमल करने में और ज़बानी बात करने में कितना बड़ा फ़र्क है। इस तरह के हादसात को सामने रखते हुए मैं भी ये नहीं कहता कि किसी को इस हादसे के ऊपर इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। ये उन्हीं ही की बातें थी जो मैंने सामने लेके आया हूँ। बल्कि ये क्लिप आप सुनिएगा भी वीडियो के आखिर पे कि वो किस तरह के बयानात देते थे उस वक्त। लेकिन इस तरह के हादसात के बाद हुकूमत को, इन इदारों को, हमारे अवाम को, सबको सोचना चाहिए कि एक इंसानी जान जो है वो कितनी कीमती होती है। वो कितने घरों को चलाने वाले लोग थे जो नौकरी काम की गर्ज से कहीं जा रहे थे, वो घर पे वापस नहीं ज़िंदा पहुंच सकेंगे, उनकी लाश आएगी तो उन घरानों का क्या होगा। शायद
किसी के बच्चे होंगे, मुख्तलिफ़ औरतें मर्द सारे उसमें मौजूद थे। तो पता नहीं क्यों मैंने इसके ऊपर बात करनी शुरू की, चूँकि मुझे ज़ाती तौर पे दुख था कि इस तरह के हादसात जो होते हैं वो बड़ा दुख पहुंचाते हैं। वो हमसे ज़्यादा फील कर सकते हैं लोग जो इस हादसे से इस वक्त गुज़र रहे हैं, लेकिन अखलाकी तौर पे और तरबियत के एतबार से मेरे ख़्याल से पाकिस्तान के लोगों को इसकी अशद ज़रूरत है और उसके ऊपर अमल होना चाहिए और अपने इस रेलवे के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाना चाहिए। ये क्या सिस्टम है कि एक आदमी सिलेंडर लेके वो ट्रेन में सवार हो गया, मान लिया ये भी कोई बड़ी चीज़ नहीं थी, लेकिन वो ट्रेन के अंदर सिलेंडर को जला के खाना बनाने की कोशिश कर रहा है। ये बहुत बड़ी अजीब और गरीब किस्म की हरकत थी और इस इंसिडेंट के बाद यकीनन रेलवे का जो स्टाफ है उसको ऐसी हरकतों के ऊपर रेलवे के वजीर को रिज़ाइन करना चाहिए। कहीं भी दुनिया के अंदर जो आप कहीं कोई रेल का एक्सीडेंट होता है वजीर रिज़ाइन करता है, क्योंकि रिज़ाइन जब तक वो नहीं करता इंक्वायरी उसके नीचे इंक्वायरी नहीं सही हो सकती। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये पहली दफ़ा ट्रेन का एक्सीडेंट नहीं हुआ, ये बड़े 2-3 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं। रेलवे के वजीर एक्सीडेंट रेलवे का हुआ, नीतीश कुमार ने रिजाइन किया। बरतानिया में कितनी दफा हुआ है कि एक छोटा सा भी वाकया होता है रेलवे का, उनका वजीर रिजाइन कर जाता है। यहाँ वो रेलवे का वजीर बैठा होता है शरीफ खानदान की करप्शन बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में, और रेलवे का